काम शुरू हो चुका है। पिलर बन चुके हैं, पिलर बन रहे हैं। ये देखिए पिलर के लिए जो ढांचे चाहिए होते हैं वो भी तैयार हो चुके हैं। और पीछे देखिए IT गेट के सामने मशीन भी लगी हुई है। बहुत तेज़ी से काम हो रहा है, कानपुर मेट्रो का। आप देख सकते हैं कम जगह में निकाले जा रहे हैं। देखिए भाई साहब, आप देख सकते हैं कि कितने सारे पिलर हैं जो भी यहाँ से स्टार्ट हो चुके हैं। तो एक पिलर जो है वो बिल्कुल कंप्लीट है इनमें से, जो सीमेंट का है। ये देखिए, आप देख सकते हैं, ये देखिए इस तरह से जैसे ये काम तेज़ी से चल पड़ा है। और जल्दी कानपुर मेट्रो 2 साल के अंदर स्टार्ट होने का प्लान है। देखिए ये ढांचा बनाने के लिए पिलर का इसमें पिलर है। और ये देखिए ये शार्प पेन है। और ये कानपुर मेट्रो का ये पहला पिलर है। ये देखिए ये सीमेंटेड पिलर जो आप देख रहे हैं पूरी रोड पे सबसे पहला पिलर यही है। ये जो NSIT के सामने बना है, नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट के साथ में। देखिए मेट्रो वाले यहाँ पर ये मशीनें हैं, काफ़ी मशीनें एक साथ लगाई गई हैं जिससे कि काम को बहुत जल्दी स्टार्ट किया जा सके। देखिए ग्रीन मेट्रो हर जगह लिखा हुआ है। बहुत का काम चल रहा है यहाँ पर। ये कल्याणपुर आने वाला है, कल्याणपुर स्टेशन के पास तक ये मेट्रो का काम आ चुका है। ये मशीन देखिए कितनी बड़ी मशीन है, सामने दिखाई दे रही है, जो कि कंस्ट्रक्शन कर रही है बहुत तेज़ी से। तो मान सकते हैं कि ये प्रोजेक्ट जल्दी कंप्लीट होगा।